बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काली खांसी ऐसा मर्ज है कि इसमें मरीज को खांसी के दौरे पड़ते हैं और बगैर वक्फे के ये खांसी होती रहती है, जिसकी वजह से मरीज इंतहाई तकलीफ में मुब्तला हो जाता है। इस खांसी से फौरी निजात के लिए कलामे इलाही का ये अमल निहायत ही मुजर्रब और आजमूदा है। लेकिन अमल जानने से पहले वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट में अल्लाह के नामों में से या समद लिख दें। 7 दिन तक मुसलसल सूरह अलम नशरा 41 मरतबा रोजाना पढ़कर पानी पिलाने से काली खांसी से मुकम्मल निजात मिल जाती है।